Ranjana, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको रिंगटोन पसंद आई है या फिर आप ये ऐसा कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपको ये रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप वहाँ से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का आता है इसे ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। देखो उसका तो फायदा रहता है, कुछ भी हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। यानी कि अगर मैं सरल भाषा में बताऊँ तो आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई वीडियो आ चुका है।